तो हेलो दोस्तों, वेलकम मेरे छोटे से मिनी ब्लॉग में जिसमें हम बनाने वाले सैलेड। तो चलो। सारा सामान लेने के बाद इसको हम कट करेंगे। कट करने के बाद ये सब बन जाएगा, जिसमें आपको कुछ भी डालना है, नमक मिर्ची वगैरह जो वगैरह आपको डालना है आप डाल सकते हैं। मैं ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं करता हूँ, तो मैं इसमें सिर्फ नमक डालूँगा स्वाद अनुसार।